This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. ناظرین ویلکم ٹو بزنس ٹوڈے, میں ہوں علی ناصر. جن موضوعات کے اوپر ہم گفتگو کرتے ہیں وہ ہے جناب معیشت, فائنینس, بزنس, اکانومی, بین الاقوامی مارکیٹس اور مقامی طور پر ہماری پاکستان اسٹاک ایکسچینج. اور اس کے علاوہ جناب نظر ڈالتے ہیں, مختصر تجزیے کرتے ہیں, کچھ گفتگو کرتے ہیں ہمارے روزانہ کے ڈیلی ٹائم کے شمارے پر. اور ہمارے ساتھ جو ہیں وہ معاون میزبان ہوتے ہیں جناب جنید گل صاحب. ویلکم کروں گا ان کو شو میں. ویلکم ٹو دی شو جنید گل صاحب. السلام علیکم ناظرین, گڈ مارننگ. اور ناظرین کو اسی کے ساتھ آداب عرض ہے اور باقاعدہ طور پر پروگرام کا آغاز کر لیے پی ایس ایکس اینڈز مارجنلی ان گرین. تو کل جناب پاکستان اسٹاک ایکسچینج جو ہے 30,802.53 پوائنٹس پہ بند ہوئی. اس میں 15.93 پوائنٹس کا ہم نے اضافہ دیکھا. اور بیچ میں مارکیٹ کے اندر تھوڑے بہت ہچکولے بھی آئے, کبھی مارکیٹ نیچے, کبھی اوپر, پھر نیچے, پھر اوپر, پھر اس کے بعد جو ہے وہ ایک سطح کے اوپر بند ہو گئی کہ کم از کم ایک کنسولیشن, جسے ہم کہہ سکتے ہیں کنسولیشن ہو گئی 15 پوائنٹس کی. تو لوگوں میں کہوں گا خوشی کی یا غم کی کوئی لہر تو نہیں دوڑی, لیکن یہ ضرور ہے کہ دنیا بھر کے اندر بدلتے ہوئے معاشی حالات جو ہیں وہ پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج پر ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. اس کے باوجود کہ تیل کی قیمت بھی اسی طرح کبھی اوپر کبھی نیچے, کبھی اوپر کبھی نیچے, اس طرح چل رہی ہے. تو جب تک ایک جگہ سیٹل نہیں ہوگا معاملہ, تب تک میرے خیال سے اسٹاک ایکسچینج کے حالات بھی جو ہیں اچھا پچھلے ایک ہفتے سے دیکھ رہے ہیں, مطلب کافی سٹارٹس آف اٹ گرین گوز ڈاؤن اگین. یہ جی جی. اچھا میں تھوڑا سا کل بھی جب ہم بات کر رہے تھے میں نے کہا ری وزٹ کریں, یو نو, جب 11 جنوری 2016 کا تاریخ ساز ایک ہوا تھا ہمارا ایک ایونٹ جس میں کہ ساری اسٹاک ایکسچینج کو مرج کر کے پاکستان اسٹاک ایکسچینج بنا دیا گیا تھا. اس میں 12.5 سال کی تقریر کر میں دوبارہ دیکھا بیٹھ کے, دوبارہ دیکھا, بڑی ہمت ہے. بس اب صحیح رستے پہ جا رہے ہو, اس رستے پہ چلو کسی نہ کسی صحیح جگہ کے اوپر پہنچ جاؤ گے, ورنہ میری طرح لوگ سمجھنے میں کہنا کہہ چاہ رہا ہوں. بٹ دیٹس آلسو ا کوالٹی سر, دیٹس آلسو ا کوالٹی, دیٹس ا کوالٹی. مطلب آپ ایک بری خبر کو اچھی طرح کیسے پیش کریں اور ایسے پیش کریں سو یو آر دا بیسٹ, تو وہ ایک بڑا کمال ہوتا ہے, یو ٹو لرن. بٹ اگین اس تقریر کو سن کے لگا کہ ہم لوگ بالکل چھا گئے جائیں گے اور یہ جب پاکستان بن جائے گی تو ہم لوگ جو ہے بالکل پتہ نہیں 40% اسٹیک جو ہے ہم سیل کر دیں گے فورن انویسٹر کو, وہ پھر اپنی مینجمنٹ ان کی ہو جائے گی. اچھا میں پھر دیکھا تھا کہ دو مہینے میں ہوا کیا. پھر آئی سی اے لاٹ آف نتھنگ مچ ہیپننگ, یو نو, وہ ہمارا اچھا اس میں جو مین ایک وہ تھا کہ ہم اسٹاک سے جو ہم کمبائن کر رہے ہیں اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم دے شوڈ بی ون اینٹی اینڈ دا فورن انویسٹر شوڈ سی کہ ایک جگہ ڈیل کرنا ہے اس کو صرف. بٹ اس میں ایک اسپیکٹ جو میں نے جب بھی سوچا تھا بٹ ایٹ دیٹ ٹائم اٹ واز ناٹ ڈسکس ٹو مچ, مونوپولی والا جو اسپیکٹ ہے. دیکھیں جب ایک کراچی اسٹاک ایکسچینج تھی, لاہور اسٹاک ایکسچینج تھی, اسلام آباد اسٹاک ایکسچینج تھی, تو 98% 97% جو ٹریڈنگ ہے وہ کراچی میں ہوتی تھی. بٹ اسٹل ایک دو اسٹاک ایکسچینج تھیں کہ جس کو کہ اگر کمبائن کر کے ایک نیشنل اسٹاک ایکسچینج, میں انڈیا کا ماڈل اگر لیتے ہیں جو آپ ہمیشہ ایک ایسا مثال بھی دیتے ہیں اس کی, وہاں پہ ایک بامبے اسٹاک ایکسچینج ہے اور ایک نیشنل اسٹاک ایکسچینج ہے. بفور دا فارمیشن آف نیشنل اسٹاک ایکسچینج بامبے اسٹاک ایکسچینج کا جو ٹرن آؤٹ ٹائم تھا وہ 98 ڈیز تھا. جب وہ نیشنل اسٹاک ایکسچینج وہاں بن گئی کمپٹیشن, اینڈ دین یو نو دے بوتھ اسٹارٹڈ پرفارمنگ امیزنگلی ویل. And now what we see over there is that the trading and the overall capital market growth has been huge since that has happened. So میں نے یہ سوچا یار کہ کیا یہ اچھا نہیں ہوتا کہ ہم اس کو بجائے اس طرح مرج کرنے کے ان کو ڈی لائسنس کر کے. سو از اٹ, میرا سوال جو بیسک ہے نا وہ یہ ہے, از اٹ ریئلی انٹیگریشن آف دا اسٹاک ایکسچینجز مرچر اور اٹس اے فورسڈ اکوائرنگ بائی کراچی اسٹاک ایکسچینج آف دیز ٹو ایکسچینجز, فورسڈ میرج. آپ کچھ اس پہ قانونی طور پر سر پہلے تو مختصر تصحیح کر دوں. میں انڈیا کی مثال اس لیے دیتا رہا کچھ پروگراموں کے اندر پچھلے کہ ہمیں وہ نہیں کرنا جو وہ کر رہے ہیں. ہاں, وی ہیو آر اون کنٹری اینڈ دے ہیو دیئر اون. جو اچھا کیا اس کو مثال دے رہے ہیں ان کے جو, ہاں مثال دینے میں کوئی برائی نہیں, لیکن میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں کہ
फिर हमने आज़ादी क्यों हासिल की अगर हमने माशी मॉडल वही फॉलो करना था जो वहाँ फॉलो ना। लेकिन यस, मैं उनकी मिसाल इस वजह से जो मैं ये आपको बता रहा था कि मुसाबकती अमल के अंदर हम पीछे रह गए, वो तो एक बात है, रीजन के अंदर तो हमारा जो बात आपने की फोर्स्ड मैरिज की, वो असल में बात ये थी कि कुछ प्लानिंग होती है ना, एक सब माइंड सिट डाउन, तो उन थिंक टैंक्स ने जो भी फैसला किया होगा कर लिया। अब प्रॉब्लम ये है कि यही विजन जो आपकी है ना, ये विजन कुछ लोग और भी शेयर करते थे और इस विजन को शायद और ज़्यादा प्रमोट किया जाता। लेकिन क्या था कि पांच बड़े ब्रोकर जो हैं उनकी नीयत ये थी कि वो रुकवा देंगे किसी तरह, मतलब रुकावट डालना चाहते थे। आई विल बी वेरी फ्रैंक सर, मैं एक चीज थोड़ा सा इंटरप्ट आपको मैं इंटरप्ट करूंगा। देखिए, जो तीन या पांच बड़े ब्रोकर हैं ना, अगर हमारी गवर्नमेंट और रेगुलेटर स्ट्रांग हो तो कोई ब्रोकर या कोई एक बॉडी जो ना कुछ नहीं कर सकती। तो बता रहा हूं ना सर कैसे स्ट्रांग है, एक का हाथ ऐसे पकड़ा मिरोड़ दिया। नहीं, ये ब्रोकर बड़े स्ट्रांग बन रहे थे ना पांच, ये बहुत स्ट्रांग बन रहे थे। इन्होंने कहा कि हम फैसला करेंगे मार्केट किस संप में जाएगी किस संप में नहीं जाएगी। एक को पकड़ा, उसका बाजू मिरोड़ दिया, तो जब उसका बाजू मिरोड़ा तो वो सीन से बाहर हो गया। अब तो वो बिल्कुल ही बाहर हो गया, इस तक कि उसका अपना, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, मफरूजे की बुनियाद पर बात कर रहा हूँ कि उसका अपना ब्रोकरेज का काम ही जो है उसके हाथ से छिन गया। मैं नहीं कह रहा, पर एक मैं मफरूजे की बुनियाद पर कह रहा हूँ, हकीकत नहीं, फिक्शन में कोई भी बात की जा सकती। दूसरा ब्रोकर नहीं मान रहा था, वो किसी इन्वेस्टिगेशन के अंदर फंस गया और आप जानते भी हो वो कितनी मशहूर इन्वेस्टिगेशन है। तीसरा ब्रोकर जो हर बात में कहता था कि मेरी बात मानो, नहीं मानोगे तो फिर मैं शोर करूंगा, वो शोर तब भी कर रहा था अब भी कर रहा है, लेकिन फायदा कोई नहीं, उसका उसका बाजू भी मरोड़ दिया। तो व्हाट यू सेइंग इज कि ब्रोकर्स वर नॉट इन फेवर ऑफ द मर्जर, मतलब जो बड़े थे जाहिरी बात है वो ताकि फेवर की बात नहीं है, वो रिजिस्ट कर रहे थे। एक कंटिंजेंसी होती है ना सर, एक होती है कंटिंजेंसी, एक होती है इनएविटेबिलिटी। इनएविटेबिलिटी ये होती है कि कोई भी शख्स अपने कारोबार का अपने हाथ से निकलना अच्छा नहीं समझता। मेरे ख्याल से निकला भी नहीं है। देखिए, जो ब्रोकर जो 200 पहले मेंबर्स थे इनके, वो 400 हो जाएंगे, पर जो बड़े ब्रोकर तो वही के वही रहेंगे। सर, स्ट्रेटेजिक आ जाएगा ना, वो पता नहीं, वो पब्लिक के पास चला जाएगा ना। देखिए सर, होगा जब भी होगा, लेकिन ये एक चीज खल रही होती है ना, ये एक चीज तंग कर रही होती है। अब आप समझो पांच थे, बाकी जैसे आपने कहा बाकी रह गए तीन, अब बाकी रह गए तीन, अब उनमें से भी कोई एक आधा, देखिए उनमें एक आधा जो है वो इस तरह हमारे यहाँ जो सिस्टम में, फिर ये बगैर नाम लिए सारी बात की है, लेकिन सब लोग जानते हैं इस पस मंज़र में किसी ने स्टडी नहीं किया कि मार्केट बिहेवियर ऐसा क्यों हुआ। मार्केट बिहेवियर इसी वजह से हुआ कि ये बड़े शाह बन रहे थे, बादशाह बन रहे थे, रेगुलेटर को तड़ियां लगा रहे थे। मैं आपको ये बता रहा हूँ, रेगुलेटर को तड़ियां लगा रहे थे। रेगुलेटर ने खुद डायरेक्टली कुछ नहीं किया। देखिए, मैं जो उसको देखना चाह रहा हूँ ना, उसको पर्सपेक्टिव में, इकोनॉमिक ग्रोथ ऑफ पाकिस्तान में, तो मेरे ख्याल से तो बेहतर ये था कि कंपटीशन क्रिएट किया जाता, ठीक है ना। अब जो मर्जी जो भी इस पर साइड ले रहा था, बट एज अ गवर्नमेंट एंड SECP दे शुड हैव फोर्स्ड। अब मुझे इस पर तो ये लगा, सही मेरी दिस व्हाट आई एम गोइंग टू से नाउ इज नॉट माय ओपिनियन, मैंने ये एक SECP के पुराने एक वो हैं चेयरमैन, उनसे मैंने ये सुना था और उनसे देखा था, उनके बारे में पढ़ा था मैंने, वो ये कह रहे थे कि SECP जो है वो प्रमोट करती हुई नजर आई है इस डील को। SECP का रोल है टू फैसिलिटेट, नॉट टू प्रमोट सच मर्जर्स। देखिए, मैंने आपको जैसे कहा कि मैंने इस पर कोई जजमेंट पास नहीं की, बात ये है कि उसमें आई थिंक कंपटीशन इज ऑलवेज हेल्दी और मोनोपोलीज ऑलवेज ब्रिंग इनएफिशिएंसीज। ये तो एक बड़ा सिंपल सा सादा सा रूल है जिंदगी का। अगर आप एक मोनोपोलिस्टिक चीज आ जाएगी तो उसकी सही, उसके पता है मैं ही मैं हूं सिर्फ, तो मैं जो मर्जी करूं। कॉम्पिटिशन होगा तो देन पीपल गेट ऑन देयर फुट एंड देन यू नो दे आर रनिंग फॉर मेकिंग बेटर एंड बेटर रिजल्ट्स। सर, ये इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप अपना पर्सपेक्टिव दें, लेकिन मैं हूँ जर्नलिस्ट इस केस के अंदर, तो आई हैव टोल्ड इट एज इट इज़। जो मैंने अखबारों में पढ़ा, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि ब्रोकर इन्वेस्टिगेशन के अंदर आए, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, आए ना फ्रेंकली। आल्सो हार्म द ओवरऑल सेंटीमेंट ऑफ द मार्केट एनीवेज। जो भी बात है, जो हकीकत है आपके सामने, वो सारी खामोशी हो गई। प्लस नहीं, अभी वो खामोशी किस तरह से हुई कि जो सबसे ज्यादा शोर करता था उसको ब्रोकर ने अपने पास ही नौकरी पर रख लिया। जो मीडिया पे सबसे नहीं, मैं तो खुल के बात करूंगा भाईजन, बात ये है कि आप पहले बोलो ही नहीं ना गलत, आपने गलत बोला या आपने बायस, तो अगर आप सच्चाई के लिए खड़े हो तो आज भी बोलो, आज क्यों नहीं बोल रहे हो। वैसे तो आप बोलते हो मैं उस जजीरे के ऊपर पहुंच गया हूं जहां पे राज पड़ा हुआ है कि क्यामत का नाउजुबिल्ला, आप आ रहे हो, आप बोल रहे हो मुझे फला चीज पता लग गई।
इस सिलसिले में आप सच क्यों नहीं बोल पा रहे हो? बट 40% जो ये स्टेक जो शेयर होल्डिंग जो ये सेल आउट करने की बात कर रहे हैं टू द फॉरेन इन्वेस्टर, अच्छा उसमें मैनेजमेंट जो है वो अच्छा उसमें फिर अगेन फ्रॉम अ वेरी कॉर्पोरेट पर्सपेक्टिव है, उसमें एक कॉर्पोरेट आदमी तो उसमें मैं देखता हूँ अगर यार आपको किसी की अच्छी प्रैक्टिसेस को लाने के लिए अपनी चीज को बेचने की जरूरत थोड़ी, वो पीआई वाली बात हो गई, अच्छे लोग तो यहाँ पे भी वही आया। एक और बात कह रहा हूँ सर, मैं कह रहा हूँ कि अगर आपको अच्छी प्रैक्टिसेस चाहिए थी, अच्छी रेगुलेटर्स चाहिए थे, देयर इज अ न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है, न्यूयॉर्क की है, जापान की है, आप उनकी अच्छी चीजें सब हर जगह मिल जाएंगी आपको, उनसे सीख के यू इंप्लीमेंटेड योरसेल्फ, व्हाई डू यू वांट टू सेल इट? आप मेरे जज्बात क्यों गरमा रहे हो? मैं इसी दोबारा कल रात को मैं रिविजिट कर रहा था असल में ना, ये तो मुझे लगा कि आई थिंक वी शुड डिस्कस दिस। आपका रिविजिट जो है ना मेरे जज्बात को गरमा रहा है। बात ये आपके पास आई वांट टू मेक यू, आई वांट टू वेक यू अप भाई। मेन इशू ये है कि आप बोलते हो रिको डिक में हमें सोना ऐसा मिल गया जो सारी दुनिया में नहीं मिला, तो सारी दुनिया यहाँ आई? नो। आपने बोला थर कोल के अंदर हमारा इतना कोयला मिल गया जितना सऊदी अरब के पास है, कोई आया? नहीं। आपने बोला कराची स्टॉक एक्सचेंज वर्ल्ड बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट्स और इसके साथ नाच करना शुरू कर दिया, गाना गाना शुरू कर दिया, कोई आया? कोई भी नहीं आया। क्योंकि मेरी एक बात सुने, मुनाफा बख्श कारोबार कौन छोड़ता है दुनिया के अंदर आप ऑफर करें सेल के लिए? सिर्फ घाटे का कारोबार लोग छोड़ते हैं। मुनाफा बख्श मुझे कौन सी ज्यादा है सर, कि टू मेक इट पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज द होल आइडिया वाज टू मेक इट अ कॉर्पोरेट प्रॉपर कंपनी like you know which right now Karachi Stock Exchange was a non profit organization right ab isko unhone pura nahi non profit na galat hai as in guarantee thi what guarantee thi ab nahi hai ab nahi hai ek process se now it will be a proper jab wo 40% log aa jayenge jo stake agar aata hai jab bhi so that then they will work to make like a profit like any organization run ek aur to batane do aapne bola pia hamari airline jo hai pia kare manwala jiya तो वो आप मुझे बताओ कि वो मुनाफा बख्श है तो खरीदार ने कुछ बोला होगा? मुनाफा बख्श नहीं है पीआई राइट नाउ। नहीं, खरीदार ने कुछ बोला होगा ना, तो पाकिस्तान एयरवेज किस तरह बनी फिर? देखो ना सर, बात ये है कि हर चीज आपके पास मुनाफा बख्श है, हर चीज में आप दुनिया के अजीम तरीन हो, अल्लाह माफ करे गुरूर का सर नीचा। बात यह कि हर चीज के अंदर आप अजीम तरीन हो, सारे दुनिया के वसायल आपके पास है, खरीदार आपके पास कोई भी नहीं, वसायल आपके पास एक्सपोर्ट करने के लिए टकेगी चीज नहीं। सर बात यह है कि झूठ झूठ के कभी पैर नहीं होते, और कहते हैं ना कि वो क्या कहते हैं, टावर ऑफ लाइज हमने बना रखा है, वी आर बिल्डिंग ए टावर ऑफ लाइज, हम उस टावर ऑफ लाइज के ऊपर पूरी कौम को चढ़ा देते हैं, फिर उसके बाद वो लाइक वो कहते हैं ना पैक ऑफ कार्ड्स, वो सब चीज़ें नीचे आ जाती हैं। लेट्स स्पीक द ट्रूथ। हमारे पास सबसे बड़ी जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले मैं एशिया के हिसाब से बात कर लेता हूँ, और ये मैं सिर्फ इकोनॉमिक बात कर रहा हूँ सर, कोई पॉलिटिकल बात नहीं कर रहा। आपके पास ह्यूमन रिसोर्स है, इसके अलावा आपके पास कुछ भी नहीं। दूसरी चीज, इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर आपके पास क्या है? ह्यूमन रिसोर्स है और कुछ भी नहीं। पूरी दुनिया के अंदर भी आपके पास क्या है? ह्यूमन रिसोर्स है और कुछ भी नहीं। मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बात कर रहा हूं, आपने इस ह्यूमन रिसोर्स को टू वर्क डालना है। आपके यहां जॉब्स के ऊपर फोकस होना चाहिए, एम्प्लॉयमेंट के ऊपर फोकस होना चाहिए, नॉलेज बेस्ड जॉब्स के ऊपर फोकस होना चाहिए। आप नहीं है, मैं पढ़ा लिखा है, हमारे वालदेन ने हमें पढ़ाया लिखा है, जब उनके पास रिसोर्सेज नहीं भी थे उन्होंने हमें पढ़ाया लिखा है, हम भी आगे ऐसी कौम है। ये हमारे खूबसूरत लोग बोलते हैं पाकिस्तानी कौम की तारीफ बताओ, तारीफ ये है कि तालीम के लिए हर काम करने के लिए तैयार है, हमारे बारे में एक फॉल्स इंप्रेशन क्रिएट किया जा रहा है, एक झूठी लॉबी ये वर्क कर रही है। हम इल्म हासिल करना चाहते हैं, वी कैन बी वन ऑफ द बिगेस्ट सप्लायर्स एंड बिगेस्ट यूटिलाइजर्स, सप्लायर की बात नहीं अब करूंगा, बिगेस्ट यूटिलाइजर्स ऑफ ह्यूमन रिसोर्स। वी हैव द बिगेस्ट, मैं आपको बता रहा हूं इस वक्त potential of becoming the biggest skilled workforce by area. Yeah, तो by area की बात करो, India is 5 times bigger sir. देखो by area आपके पास human capital investment तो बड़े वो नहीं कर सकते। आप knowledge based job पर जाओ भाई, आप नहीं कर पा रहे हो manufacture इस price के ऊपर। You cannot manufacture, you cannot compete. The only thing that you have is human capital. Utilize it. इतना पढ़ा लिखा आदमी किसी मुसलमान दुनिया के अंदर किसी मुल्क के अंदर मौजूद नहीं आपके पास, और बेरोजगार घूम रहा है इस मुल्क के अंदर, मेरिट का कत्ल हो रहा है, ये सब लोग एम्प्लॉइज बन सकते हैं, सब लोग आईटी इंडस्ट्री में लग सकते हैं, ये मेडिकल फील्ड के अंदर लग सकते हैं। इंडिया ने मेडिकल टूरिज्म शुरू किया हुआ, आपके मुल्क के अंदर मेडिकल टूरिज्म आ सकता है। आपके मुल्क का इमेज खराब हो गया, कल हम इंजीनियर्स के बारे में बात कर रहे थे, आप इंजीनियर्स इतने प्रोड्यूस करते रहो, एक जमाने में बच्चा पैदा होता था उसके ऊपर पहली ठिप्पा लग जाता था, जैसे हम लोग सील लगा दे सब्जी के ऊपर स्टिकर लगा देते हैं, ऐसे बच्चे पर स्टिकर लगा दिया जाता था, तू डॉक्टर तू इंजीनियर, इतना डॉक्टर इंजीनियर पैदा किया क्या फायदा? मेरा सर सवाल सिर्फ इतना है और मेरा जवाब भी सिर्फ इतना ही है कि आपके पास कुछ भी नहीं है, ये सब झूठ है, झूठ बोलने वाले भी गलत हैं, कोई वसायल वसायल नहीं, ये सब ढकोसला ड्रामा है। टेक्सास का साइज जो है अमरीका की रियासत टेक्सास, जिधर आज वहाँ पर सिदारती उम्मीदवारों की आपस में डिबेट हो रही थी, उसका साइज पंजाब से दुगना है,
एक टेक्सास, पहाड़ भी है, समुंदर भी है, दरिया भी है, ये वो। आपने किसी कैंडिडेट को देखा कि वो पेट पे लेट गया हो? यहाँ पे पहाड़ भी होते हैं, समुंदर भी होते हैं, कॉटन भी पैदा होती है, फला पैदा होती है। ये वो लोग बात करते हैं जो आज भी जंगल में रहने वाले लोग हैं। सर सॉरी, मैंने थोड़ी जज्बाती बात कर, दोबारा से वही कहूंगा कि देयर लॉट ऑफ रिसोर्सेज अदर ह्यूमन कैपिटल एज वेल इन पाकिस्तान, बट वो टैप करना। अच्छा, मैं आखिरी वर्ड्स पे स्टॉक से दोबारा बोलूं, टैप से नहीं कर रहे यहां पे, देखिए नहीं नहीं, वो आर्गुमेंट आप पेश करें ना सर। मैं सिर्फ कह रहा हूं कि स्टॉक से जो थोड़ा टकराव और तलातुम भी लेकर आए आप, लाएं टकराव तलातुम। मेन ऑब्जेक्टिव था ना, अगेन वो ये था, मेरा ख्याल जो मुझे समझ आई थी कि अगेन इट विल बी अ प्रॉपर फंक्शनिंग ऑर्गेनाइजेशन, प्रॉफिट एंड लॉस अपना करेगी। बट किसी भी स्टॉक एक्सचेंज के लिए ऐसे फंक्शन करने की जरूरी है कि जो उसके ट्रेडर्स हैं दे शुड बी कम्प्लीटली सेपरेटेड फ्रॉम द स्टॉक एक्सचेंज, बट स्टिल 40% शेयर होल्डिंग तो है अभी भी स्टॉक मार्केट में। तो अगेन दैट्स अ बिग क्वेश्चन मार्क कि हाउ ये कैसे, मतलब जज्बाती नहीं होगा, मैं कर रहा था कि हाउ। अच्छा सर, मैं जज्बाती नहीं होगा, मैं जज्बाती हूं। हाकान अब्बासी का भी कॉन्फिडेंस जो है ना वो सागरदार से कम नहीं है वैसे। सीरियस बताएं क्या बोले उन्होंने, जो हमारे मिनिस्टर फॉर पेट्रोलियम एंड नेचुरल रिसोर्सेज हैं, कल वो कह रहे थे, अभी एक खबर तो ये है कि गवर्नमेंट विल एंड एनर्जी क्राइसिस बिफोर एंड ऑफ इट्स टेन्योर, मतलब 2018 तक जो है ये एनर्जी क्राइसिस खत्म हो जाएगा। अच्छा, गैप जो उस वक्त हमारे सिर्फ बिजली में है, कल वाला क्या था और आज वाला बताता हूँ अभी। वो अबे ब्रेक तो ले लें, फिर उसके बाद इस अभाम को सेटल करेंगे आपके साथ कि कल क्या कहा गया था, आज क्या कहा गया। लेकिन यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, नाज़रीन अपनी गुफ्तगू जारी रखते हैं। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक, गुफ्तगू जारी थी ब्रेक पे जाने से पहले, आम बात हो रही थी कि जी अब एनर्जी क्राइसिस कब एंड करेगा। तो जनाब जनगुल साहब क्या कह रहे थे आप, अब क्या कहा है, कब एनर्जी क्राइसिस खत्म होगा? एंड ऑफ दिस गवर्नमेंट टर्म दे सेइंग कि एनर्जी क्राइसिस खत्म हो जाएगा। और कल क्या बोला था, कल एक बार बयान आप पढ़ रहे थे, पता 13,000 मेगावाट हाँ वो ऐड करेंगे, 21,000 ऐड करेंगे बाय, वो दैट वाज लाइक अ लॉन्ग टर्म प्लान लाइक 5-6 इयर्स, बिकॉज़ दे आर अज्यूमिंग दैट दे माइट गेट रीइलेक्टेड अगेन, सो आई थिंक देयर वाज अ बिग लॉन्ग टर्म प्लान। एनर्जी क्राइसिस इज अ वेरी वेरी ब्रॉड टर्म। कल सर मैंने कल एक और बड़ी बात करना चाहता हूं, कल खाकान अब्बासी साहब को मैंने एक जगह इंटरव्यू देते हुए देखा, व्हिच रियली अमेज्ड मी, सीरियसली इट अमेज्ड मी। दैट्स व्हाई आई वाज सेइंग दैट आई वाज थिंकिंग दैट ये अपने सीनियर्स या खाकान वो जो इसहाक डार साहब, इनके सीनियर ही हुए ना समहाउ, उम्र भी, उनसे कॉन्फिडेंस सीखा इन्होंने। कल वो कह रहे थे बड़े क्लियर कि $6 जो हम एक बात करते थे कि पाँच जो जितने पे एक्सशिप आ रही है उस पर चीज़ें ऐड होंगी, तो ये $8-9 $10 में हमारा एक स्पेकुलेशन है कि ये एल एन जी की प्राइस पहुँच जाएगी। उन्होंने बड़ा क्लियर कल बोला है, मैंने खुद सुना है टी वी पर, कि $6 वुड बी द एंड प्राइस ऑफ दैट एल एन जी विच इज़ बिंग इम्पोर्टेड। अब वो मार्च आ गया है, मतलब ऑलमोस्ट इज देयर, पहला कार्गो भी आ जाएगा, तो ये सब क्लियर हो जाएगा। बट द वे ही वो सेइंग इट आई बिलीव्ड इट, नाउ आई थिंक आई एम श्योर दैट विल बी $6। अब वो कैसे ये लोग करेंगे मेरी समझ से बाहर है। आपने शायद खाकान अब्बासी साहब का जिक्र किया तो मुझे ओझड़ी कैंप का वाकया याद आ जाता, पता नहीं क्यों। उसमें यह था कि मैं वैसे मेंशन नहीं करना चाह रहा था, लेकिन सिर्फ छोटा सा मेंशन करूँगा ओझड़ी कैंप के वाकये। कुछ इफेक्टिव ने मुझे SMS वगैरह किया था, ईमेल किया था, तो मैंने सिर्फ रिमाइंड करा दूँ। बड़ा अजीब और गरीब किस्म का वाकया था, मुझे छोटा सा बच्चा था, ज़्यादा बड़ा नहीं था। तो मेरा एक दोस्त था बहुत अच्छा, उसके वालिद साहब जो थे वो तब बहुत बड़े फ़ौज के ही डॉक्टर थे, मेरे वालिद भी फौजी। तो मैंने फिर उसको फ़ोन किया वहाँ इंटरनल लाइन से, मैंने कहा यार मैं बहुत घबराया हूँ, मुझे ऐसे किसी ने बताया है कि पिंडी में जो ओझड़ी कैंप का वाकया पेश आया था कि बॉम्ब्स आर फ्लाइंग एंड एवरीथिंग, और मैं तुम्हारे लिए बड़ा कंसर्न हुआ, आई वाज वेरी कंसर्न फॉर हिम। तो उसने फिर मुझे बताया, हाँ यार इट वॉज टेरिफाइंग। तो वेन एवर दैट डेट कम्स, आई डो नॉट रिकॉल वेन द डेट वॉज, तो आई वी विल श्योरली हैव अ रिमेम्बरेंस एंड देयर आर सर्टनली सम इफेक्टिव ऑफ इट एज वेल। आई थिंक शायद खाकान अब्बासी साहब से भी आप उस वाकये के बारे में ज़रूर पूछिएगा। अच्छा, आई हैव बीन टोल्ड दैट ही वाज आल्सो वन ऑफ द इफेक्टिव। अच्छा, तो बट अगेन ये सर बड़ा मैं वैसे आपसे जिक्र कर दिया, क्योंकि हमारे यहाँ तारीख के सफ़ों में कुछ ऐसी चीज़ें भूल जाती हैं, पता नहीं क्यों। आप जब हुमायूं अख्तर साहब की भी बात करते हैं ना और हारून अख्तर साहब की बात करते हैं, तब भी मुझे पता नहीं क्यों ओझड़ी कैंप याद आ जाता है। एंड एनर्जी क्राइसिस कैसे होगा, $6 में एंड कस्टमर को कैसे पहुंचेगी एलएनजी, लेट्स सी, रिमेंस टू बी सीन। बट अभी छोड़े ना, इतना टेंशन आप क्यों लेते हैं, इतनी टेंशन आप क्यों लेते हैं? पैसा मेरा आपके जाना है अल्टीमेटली सर, जो आप कमाते हो उसमें से टैक्स भी देना है आपके। नहीं, आप इसकी टेंशन ना लें, हमारे यहां टेंशन इन चीजों की नहीं ली जाती। मैं आपको दूसरी खबरें पढ़ के बताता हूं सर, डेली टाइम की खबरें। एक मेरे एक फेवरेट मिनिस्टर है खाका, वो एक तो खाकान अब्बासी तो वही बहुत अच्छे लगते हैं मुझे, सागर बहुत अच्छे लगते हैं, और एक ये खुर्रम नसीर खान, आई रियली लाइक दैट गाय एज़ वेल।
अच्छा वो थोड़ा सा पढ़ा लिखा एंगल भी बड़ा अच्छा, यानी अगर मुझे कोई नौकरी मिलनी भी थी तो आपने सोच लिया है कि अलीबाबा नौकरी ना मिले, मैं इतना तंस करूं, इतना तंस करूं यार मैं। नहीं आपको तो नहीं मिलेगी ये, आपके जो आपकी जो आपकी जो बातें करने का अंदाज है ना, ये तो आप मतलब यार मैं कह रहा हूं मलमल में आप पत्थर रख के मार रहे हो लोगों को, ऐसे तो नहीं। इसकी वजह अच्छा लगने किया सर, ये आके जो कॉमर्स मिनिस्टर है हमारे, अच्छा इनसे इनको हमने बड़ी कोशिश की थी, मैंने एक प्रोग्राम किया था, मुझे इसलिए थोड़े से ज़्यादा अच्छे लगते हैं ये कि डिक्लाइनिंग एक्सपोर्ट्स पे मैं प्रोग्राम कर रहा था, मैं चाहता था ये आकर अपना मौकफ दें, इनको मैंने बड़े SMS किए, उन्होंने जवाब तक देना पसंद नहीं किया। तो अगेन अच्छा जब ये कभी कभी आ जाते हैं किसी से बात करने के लिए, तो उन्होंने कहा था कि जी जो इंडियन कॉटन फाइन यार्न है उस पर हमने 10% ड्यूटी लगा दी है, जिसकी वजह से जो है अब हमारी जो वो है एक्सपोर्ट्स या हमारी जो लोकल इंडस्ट्री है उसको फायदा पहुंचेगा। एप्टमा वाले ये बोलते हैं कि ये 10% ड्यूटी हमसे पूछ के लगाई, हमने 10% पे एग्री नहीं किया था, ठीक है, और 10% लगने के बाद इंडियन कॉटन की जो इम्पोर्ट्स है वो बढ़ गई है, एंड बिकॉज ऑफ चाइना नॉट टेकिंग फ्रॉम इंडिया राइट नाउ बिकॉज ऑफ द सिचुएशन दैट दे हैव, वो सारा जो अपना डंप है उधर कर रहे हैं। देखिए तो इंडस्ट्रीज इन मोर डोल्ड्रम्स रहा, तो मैंने कहा ये भी अपने पसंदीदा मिनिस्टर की बात एक और कर दो, लाइक द गाय। सर यहाँ पर कुछ खबरें पढ़ दूँ डेली टाइम्स की, छह सुर्खियाँ हमेशा की तरह। PMLN एक्सटेंड्स हेल्थ इंश्योरेंस प्लान टू AJK, नवाज बिलीव्स पॉलिटिक्स मेंट ओनली टू सर्व मैसेज, प्रोविजन ऑफ क्वालिटी हेल्थ केयर टू दोज हु कैन नॉट अफोर्ड इट इज पार्ट ऑफ इट्स पार्टीज मैनिफेस्टो, और ये खबर मैंने पढ़ दी। लेकिन यहाँ पर पता नहीं क्यों इन मामलात को संभालने के लिए वैसे जिम्मेदारी AJK की डॉक्टर किरमानी को लगाइए, लेकिन यह कि उनका कहीं बीच में जिक्र मिल नहीं रहा वैसे। खैर नहीं वैसे सर, अस्सलाम वालेकुम। वो देखते हैं भाई प्रोग्राम, मैंने सुना है बड़ा अहम अहदे के ऊपर फायज हैं। दूसरा, इंडियाज़ डिफेंस बिल्डअप विल डिस्टर्ब स्टेबिलिटी इन द रीजन। सर वो मैं कल जो बात आपसे कर रहा था कि हमारे फॉरन ऑफिस ने कहा है पाकिस्तान इंडिया इन टच टू वर्क आउट म्यूचुअली कन्वीनियंट डेट्स फॉर सेक्रेटरी लेवल टॉक्स, All Afghan Taliban factions invited for direct negotiations to be hosted by Islamabad. अच्छा ये हुकूमत तो कहती थी हम तालिबान का साथ डायलॉग नहीं करेंगे, ये दोबारा से शुरू होने वाला नहीं, तो इमरान खान को बहुत बुरा भला कहते थे, कहते थे इमरान खान बोलता है डायलॉग करो, नहीं नहीं दैट्स डायलॉग बिटवीन नो वो ये डायलॉग हो रहे बिटवीन द अपोजिंग फैक्शंस विद इन अफगानिस्तान लाइक तालिबान एंड द गवर्नमेंट, उनको एक टेबल पाकिस्तान सालिस का किरदार अदा कर रहा है, दैट्स व्हाट इट इज। या नहीं तो इमरान खान बेचारा क्या कहता था, डिफरेंट इमरान खान कुछ और कहता था जिस पे लोग वो करते, दिस इज अ सालिसी किरदार दैट पाकिस्तान, आई थिंक दिस इज अमेजिंग, ये पहले भी होने वाला था, इसको कुछ ताकतों ने हमारे नेबर्स वगैरह ने इसको सबोटाज किया था सुनने में आया, बट अगेन दोबारा अगर ये हो जाए इससे हमारी इकॉनमी में बड़ा फर्क पड़ना है बड़ा, बिकॉज इट डायरेक्ट इम्पैक्ट है हमारे ऊपर इसका। आई थिंक इट्स गुड आप बोल रहे हैं तो मैं मान लेता हूं, ये होना चाहिए। सर मैं ऐसा फील करता हूँ कि हमारी फॉरेन पॉलिसी कंसिस्टेंट होनी चाहिए। सर ये फॉरेन पॉलिसी जो आप कहते हैं ना, तो मैं मतलब मुझे लगता है फॉरेन पॉलिसी का मतलब फिर मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहता, मैंने वही उस दिन आपको बताई थी जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फॉरेन पॉलिसी बता दी, आपको उस पर चलना पड़ेगा। हमारा फॉरेन मिनिस्ट्री को मिनिस्ट्री को ही नहीं फॉरेन, नहीं आप मुझे इतना बताओ कि बिग पावर पॉलिटिक्स से आपको फायदा क्या हुआ, नहीं मुझे सिर्फ इतना बताओ। कहने मजा आता है हमारे वजीर आजम जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब फॉरेन मिनिस्टर भी है, हरताज अजीज सरताज अजीज तारिक फातमी साहब, सर ये दोनों हैं। बाय द वे देयर इज अ बिग स्कैम ऑफ लैंड हैपनिंग राइट नाउ इन इस्लामाबाद व्हिच इज ऑन एयर ऑन टीवी, आई हैव सीन इट, बड़ा जबरदस्त स्कैम है वो, कि वो जो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर है उसको CDA ने कोई जमीन दे दी हुई है और उस पर बड़ा एक यू नो उसमें फातमी साहब की फैमिली का इन्वॉल्वमेंट कुछ आई डोंट नो, मतलब उनकी जो NGO होती है, इनकी जो बीवियां होती हैं फॉरेन ऑफिसर्स की, दे हैव एन NGO। भाई क्या कह रहे हो जुनैद, जो जॉब मुझे पहले कोई मिलनी भी थी वो भी अब नहीं मिलेगी आपके तवज्जुह से, और एक बेरोजगारी में इजाफा हो जाएगा इस मुल्क की, कुछ मिलने भी वाला हो तो वो भी नहीं मिलेगा, अपनी भी अपने भी पत्ते काट रहे हो और मेरे भी पत्ते काट रहे हो। अच्छा सर ये मेन सफा पढ़ने दें फिर उसके बाद आप। सर पाकिस्तानी बैंकों के बारे में अच्छी खबर है सर, स्विस बैंकों के बारे में तो आपको बता दूं, ओपनिंग अकाउंट इन स्विस बैंक्स इज नॉट इजी नाउ, एनवॉय Swiss Ambassador Mark P. George said on Thursday that opening accounts in Swiss banks was not as easy as it used to be some time ago. Which banks now demand proof of tax payments and that money has been earned through legitimate so means. No KYC as well now, right? Pata nahi, the ambassador told the gathering of industrialists at the Multan Chamber of Commerce and Industry.
तो अब आप देखें, आप स्विस अकाउंट खोलना इतना आसान नहीं है। गुड, आई थिंक जिन्होंने पहले खोल लिया बस उनका ही चलेगा। गुड न्यूज़ फॉर कैपिटल फ्लाइट आई थिंक इसको। नहीं, जो पहले भी अगर स्विस बैंक के अंदर लोगों ने पैसे रखे हुए थे, कौन से को मिल गया हमें? मिल गया क्या? सर, लॉन्ग डिबेट अगेन। सर, पाकिस्तानी बैंक, वेरी फ्रैंक, लेट्स नॉट गेट देयर राइट नाउ। मैं पाकिस्तानी बैंकों का बता दूं, इट्स अ गुड न्यूज़ दैट नहीं, सारी तनकीद नून पे ही करनी है आपने। नहीं, मैं तनकीद कोई नहीं किया, जस्ट सेड आई लाइक नसीर खान, आई लाइक इसहाक डार, आई लाइक खाकान अब्बासी द बेस्ट एलएनजी डील के बाद। And the way he's saying that $6 per unit is going to be the end user price, if that is the case, yaar, seriously, it's going to be amazing. If that is the case, main sirf ye keh raha hu. Sartaj Aziz ki khabar padh lein, aap bol rahe hain foreign minister nahi hamare mulk ka. Sunein aap, itna aham, bahut aham aadmi hai ye. Inhone kaha hai, Sartaj reform support to Afghan peace process. Aur ye Sartaj Aziz sahab ne badi aham guftugu ki hai. Aap aise hi keh rahe hain, hamari foreign policy in action hai aur someone is full the action. Boss of our foreign policy. Full someone is heading our foreign policy somewhere, some place. Pakistani banks 2015 mein they posted a after tax profit of 192 billion rupees. Acha, which is and the, all the indicators, return on assets, return on equity, har cheez mein they are looking good. And the only area where they are not looking good is basically जहाँ पे के उनकी lending है to SMEs and the lending to consumer is also very low. अच्छा, तो ये area थोड़ा सा weak है, but जो otherwise जो after tax जो इनका profit है, that has gone up I think 22% and before tax it has gone up 27%. तो banking sector looks good and the major जो income इनकी आई है वो again by investing into the government papers. तो but again profit is a profit. But again, I personally have the feeling के I would personally be very cautious about Pakistan's banking sector at the moment. Problem ये है कि I would like to see some growth in private sector credit. तो अगर मुझे private sector credit में growth नहीं दिखेगी ना, तो I'll be very upset, to be very frank. और मेरा ख्याल से प्राइवेट एंटिटीज़ को कर्जा देना बैंकिंग का कोर बिजनेस है, टू बी इंटरमीडियरीज। हाउएवर, बैंकिंग बिजनेस के अंदर दे आर नॉट रिस्ट्रिक्टेड, इट्स मोर सेफर टू इन्वेस्ट इन गवर्नमेंट पेपर्स एंड इफ द गवर्नमेंट इंटेंड्स टू इनकरेज पीपल टू और सॉरी इनकरेजेस बैंक्स टू इन्वेस्ट इन ट्रेजरी पेपर्स, तो फिर वन कैन स्टॉप इट। लेकिन अब कौन क्वेश्चन करे, अगर एक तरफ आप बोल रहे हैं कि मुझे GDP ग्रोथ हासिल करना है, मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ हासिल करनी है, LSM ग्रोथ हासिल करनी है, तो हाउ कैन इट हैपन विदाउट नोटू? मार्केट के अंदर मनी क्रिएशन जब तक नहीं होगी तो आप कैसे करोगे? सर, बैंकिंग का मैं आपको एक और एंगल भी दिखा दूं। यूरो बॉन्ड, द फेमस लास्ट यूरो बॉन्ड ऑक्शन दैट वी डिड 8.25% के जो हमने उस पर मार्कअप किया है, उसमें स्पेकुलेशन थी पहले, सिर्फ एक रूमर जिसको मैंने कभी जिक्र पहले कभी नहीं किया, बट क्योंकि अभी अखबार में आना शुरू हो गया है, इन मेजर ऑथेंटिक न्यूज़पेपर में आना शुरू हो गया, तो मैं इसलिए बात कर रहा हूँ उसकी, कि उस पर एक खबर ये थी कि पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स हैव इन्वेस्टेड टू यू नो बाय दैट 500 million का जो डॉलर का जो उन्होंने बॉन्ड ऑक्शन किया। नाउ देर इज़ अ प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन गोइंग ऑन एट दिस फाइनेंस स्टैंड कमेटी सेनेट की जो होती है उस पर हो रही है, और उस पर जो हमारे सेक्रेटरी साहब हैं फाइनेंस के, वकार मसूद आई थिंक इज़ द नेम, उनसे सवाल पूछे गए थे एंड ही वॉज अनेबल टू गिव वेरी क्लियर आंसर्स एंड सेटिस्फाइंग आंसर्स टू द कमेटी एंड द कमेटी हैज़ आस्क फॉर मोर प्रोब इनटू दैट। तो अगर सर बैंकिंग जो दो बैंक इसको अंडरराइट कर रहे थे, अगर उसके बारे में इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई है कि हाउ इट वाज अलाउड दैट द पाकिस्तानी मनी शुड बी सेंट आउट ब्रॉड, तो स्टेट बैंक भी इस पर क्वेश्चन में आ गया। तो अगेन द कैपिटल फ्लाइट इज यू नो, तो इस हुआ मुझे मतलब हमारा बॉन्ड इतने महंगे इंटरेस्ट से बेचा और हमने खुद उसको इन्वेस्ट करनी पड़ेगी तफसीलन, क्या करूं हमेशा की तरह मुख्तसर था, फिर द टू फेसेस ऑफ पाकिस्तानी बैंकिंग व्हिच इज वेरी depressing. चलें, आप भी तनकीद, मैं भी तनकीद। सर, तनकीद नहीं, सर नहीं, please, let me clear. It's not तनकीद, it's just the pain. You are evaluating. It's just the pain. Come on, यार, end of the day, it's hurting the economy of Pakistan. आपका बहुत शुक्रिया। जो भी हम बात कर रहे हैं। मेरे साथ मावन मेजबान के तौर पर शराकत की प्रोग्राम के अंदर, नाज़रीन हम सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा मुतहरिक रहते हैं, बिजनेस प्लस और के फेसबुक और ट्विटर एड्रेस हर न्यूज़ बुलेटिन के बाद दिखाई देते हैं। अली नासिर और जुनैद गुल भी सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा मुतहरिक रहते हैं, अपने सवालात हमें ज़रूर भेजिएगा। आज के लिए अली नासिर को हमारी टीम को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।